MSP ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਆ NSA ਤੇ ਲਾਏ ਹੋਏ ਨੌਜਵਾਨ ਅੰਦਰ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਰਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਮਰੇ ਲਗਾਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਫੋਨ ਲੱਭ ਗਿਆ ਕੱਲ ਆਡੀਓ ਆਈਆਂ ਅਮਰਤਪਾਲ ਦੀ ਸੁਣੀ ਹੋਊਗੀ ਹੋਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਆਈ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਆਪ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਕੈਮਰੇ ਲਗਾ ਕੇ ਆਪ ਹੀ ਵੈਰ ਲਗੀ ਮੈਂ ਸੁਣ ਲਈ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਸੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਨਕਸਲੀ ਆਤੰਕਵਾਦੀ ਇਹੀ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਖੁਦ ਸਟ੍ਰੈਟੇਜਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆ ਚੋਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਹੜੇ ਟੈਕਟਿਕਸ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਖੇਡਣੇ ਨੇ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਯੂਥ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਐਨਐਸਏ ਲਾਉਣ ਦੀ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਯੂਥ ਨੂੰ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਨਸ਼ਿਆ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਕੇ ਚਲੋ ਹਾਂ ਉਹ ਕਵਰ ਕਰ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਲੂੰਗੀ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਂ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਜੀ ਪਤਾ ਕੀ ਦੱਸੋ ਵੇ ਬਹੁਤ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕ੍ਰੇਨ ਆ ਗਈ ਜੀ ਕ੍ਰੇਨ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਗਈ ਕ੍ਰੇਨ ਆ ਗਈ ਦੇਖਦੇ ਆ ਕਿਹੜੇ ਬੈਰੀਕੇਡ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਉਹ ਇੱਥੇ ਦੀ ਵੀ ਪੂਰੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਨਾ ਇੱਥੇ ਦੀ ਪੂਰੀ ਦੇਖਦੇ ਕਿਦਾਂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰੇਨ ਉੱਪਰ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਵੇਖ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਫਤਿਹ ਆ ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਦੂਜਿਆਂ ਲਈ ਵੀ ਲੜਨਾ ਹੁਣ ਆ ਇੱਥੋਂ ਸਿੰਘ ਕੂਚ ਕਰਨਗੇ ਕੱਲ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨਗੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵੈਲਕਮ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਦੇਣ ਹੀ ਆਏ ਆ ਇੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਹੈਵ ਕਮ ਹੇਅਰ ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲਈ ਹਰ ਪੀੜਿਤ ਹਰ ਸ਼ੋਸ਼ਿਤ ਹਰ ਜਿਹੜੀ ਬੀਬੀ ਪੀੜਿਤ ਆ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਨੇ ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰ ਸਭ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਕ ਅੰਦੋਲਨ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਫੌਜਾਂ ਵੀ ਡਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਸ਼ ਵੀ ਆ ਗਈ ਆ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਵਕੀਲ ਮਹਿਮੂਦ ਪ੍ਰਾਚਾ ਜੀ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਰਿਤੂ ਜੀ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਕਾਨੂੰਨੀ ਦਾਅਵੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਮੋਦੀ ਦੀਆਂ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਟਿੱਡੀ ਮੂਸੇ ਖੱਟਰ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਛਾਲਾਂ ਚਕਾ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆ ਗਏ ਹੁਣ ਆਤੰਕਵਾਦ ਦਾ ਅਪਰਾਧ ਖੱਟਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ ਪੀਸਫੁਲ ਕਿਸਾਨੋਂ ਕੇ ਉੱਪਰ ਹਮਲਾ ਕਰਾ ਕੇ ਐਕਸਪਾਇਰਡ ਹਥਗੋਲੋਂ ਸੇ ਆਸੂ ਗੈਸ ਕੇ ਔਰ ਜੋ ਦੂਸਰੇ ਹਥਿਆਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੈ ਵੋ गैर कानूनी हथियार है साउंड गन्स हैं ये सब है गैर कानूनी हथियार जो चाइना और पाकिस्तान के बॉर्डर्स के लिए इस्तेमाल होने थे ड्रोन वो जो लेके आए हैं वो ये आतंकवाद की घटना किसानों के ऊपर की है लड़ाई लड़ोगे ना किसान एक किसान हमारे भी तो अन्नदाता है वकील किसका उगाया हुआ अनाज खाते हैं क्या हम लोगों को वकीलों को आप लोग देश का गद्दार समझते हो ਭਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਬੈਰਕ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਉੱਥੋਂ ਕੈਮਰੇ ਮਿਲ ਰਹੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦੇ ਆ ਡਿਬਰੂਗੜ੍ਹ ਸਭਸੇ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਵਹਾਂ ਕੇ ਜੋ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਜੇਲ੍ਹ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ ਉਨਕੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਰਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ ਕਿ ਇਹ ਇਕਵਿਪਮੈਂਟਸ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚੇ ਕੈਸੇ ਸਭਸੇ ਬੜੀ ਬੁਨਿਆਦੀ ਬਾਤ ਸੇ ਹਮ ਲੋਗ ਭਟਕ ਜਾਤੇ ਹੈ ਕਿਆ ਪੁਲਿਸ ਕੀ ਚੌਕੀਦਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਵਹਾਂ ਪੇ ਜੇਲ੍ਹ ਕੇ ਚਾਰੋਂ ਤਰਫ ਕਿਆ ਪਹਿਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ जब 6 तारीख के ऐलान दे रहे हम अमृतसर आए थे उसके बाद डर के क्योंकि एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट लीडर के तौर पर एक मुकर चेहरा हूँ तो डॉक्टर रितु और हम लगातार ही लड़ाई लड़ रहे हैं उसके बाद ये सब हुआ एसिड अटैक हुआ और तमाम चीज़ें कोशिश की मरवाने की लेकिन कुछ कर नहीं पाए हम फिर भी लड़े 6 तारीख को बड़ा आंदोलन हुआ और आज हम फिर से यहाँ बॉर्डर पर आए किसानों का स्वागत करने कल दिल्ली में उनका स्वागत करेंगे पूरी जोरों शोरों से पूरा दिल्ली यूनिवर्सिटी JNU जामिया के सारे स्टूडेंट तैयार हैं किसानी अंदोलन को होर बल मिलिया वा डॉक्टर रितु जी पहुंचे आ डॉक्टर प्राचा जी पहुंचे आ ते निहंग सिंह जथेबंदियां वा गुरफतेह सांझ कहंदे बाबा जी वाहेगुरु जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह देखदे इस अंदोलन देख अंदोलन चढ़दी कला दे विच आ फौजां वी डटियां होईयां ने जिथे असी ਜੋਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਸ਼ ਵੀ ਆ ਗਈ ਆ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਵਕੀਲ ਮਹਿਮੂਦ ਪ੍ਰਾਚਾ ਜੀ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਰਿਤੂ ਜੀ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਕਾਨੂੰਨੀ ਦਾਅਵੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਮੋਦੀ ਦੀਆਂ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਟਿੱਡੀ ਮੂਸੇ ਖੱਟਰ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਛਾਲਾਂ ਚਕਾ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆ ਗਏ ਹੁਣ ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਇਹ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ 13 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜੋ ਕੁਛ ਇੱਥੇ ਹੋਇਆ ਖਨੌਰੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਬਾਰਡਰ ਹੋਵੇ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਹੋਈ ਇੱਥੇ ਬੰਬ ਆਸੂ ਗਿਆ ਸੜੇ आतंकवाद का अपराध खट्टर सरकार ने अमित शाह जी ने मोदी जी ने पीसफुल किसानों के ऊपर हमला करा के एक्सपायर्ड हथगोलों से आंसू गैस के और जो दूसरे हथियार लेके आए हैं वो गैरकानूनी हथियार हैं साउंड गन्स हैं ये सब हैं गैरकानूनी हथियार जो चाइना और पाकिस्तान के बॉर्डर्स के लिए इस्तेमाल होने थे ड्रोन्स वो जो लेके आए हैं वो एक आतंकवाद की घटना किसानों के ऊपर की है उसकी कानूनी कार्रवाई हम करेंगे और ये सभी लोगों के खिलाफ आतंकवाद का मुकदमा दर्ज कराएंगे लड़ाई लड़ोगे ना किसान एक किसान हमारे भी तो अन्नदाता हैं वकील किसका उगाया हुआ अनाज खाते हैं क्या हम लोगों को वकीलों को आप लोग देश का गद्दार समझते हो क्या नौजवानों को देश का गद्दार समझते हो जो इस वक्त किसानों के साथ खड़ा नहीं है वो देश का गद्दार है जो इस वक्त किसानों के खिलाफ एक शब्द भी बोलता है वो देश का गद्दार है
देश के खिलाफ काम करता है वो चाइना और पाकिस्तान का एजेंट है। ये सब एक पता लगा होना तो अनुकी जिन्हें दे गोलियां लगियां जख्मी हुए ना उन्हें दे कार्रवाई तुसी किंतु करना पर अजे तक रिपोर्ट वगैरह दर्ज नहीं हुई उन्हें दा मुलाजिम वगैरह किवें वेख ये पंजाब सरकार को करना चाहिए आतंकवाद का मुकदमा और यहाँ की जो स्टेट STF है उसको एक आतंकवाद का मुकदमा दर्ज करके इन सब घायलों को एक तो सुरक्षा दिलवानी चाहिए और दूसरा खट्टर जी को और उसके जो दूसरे DGP हैं वहाँ के उन सबको अरेस्ट करके पंजाब ला के उनका ट्रायल करना चाहिए। NSA की गल होंगी है तो अज एक MSP की दो गल हो रही NSA तो ला के डिब्रूगढ़ नौजवान भेजते जाते तो कुछ दिन पहलों उन्होंने अंदरों कैमरे लभ जाते जो कैमरे लभ जाते तो अज तक वो नौजवान भोखड़ ढालते हैं उधर इधर लाड़लियाँ फौजा भी इतने बैठी है वह आवाम जी है सड़कों पर इन दोवों चीज़ों ने देखिए बंदी सिंहों को भी कानून और संविधान तोड़ के मैं जगतार सिंह हवारा साहब जत्थेदार साहब का वकील हूँ तो उनको भी तो सही संविधान को तोड़ के जेलों में रखा हुआ है तो हम लोग इसीलिए संविधान की लड़ाई लड़ रहे हैं। संविधान से हट के जो भी चलता है वो अपराधी होता है। इस वक्त संविधान से हटकर बंदी सिंहों को जेलों में रखने वाले भी देश का संविधान तोड़ रहे हैं देश का कानून तोड़ रहे हैं हम उनके खिलाफ भी सख्त कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। अमृतपाल के अंदरों जिते बैरक रखा हो तो कैमरे मिल रहे हैं इन्हें वेखते हैं डिब्रूगढ़ सबसे पहले तो वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं और जो जेल मिनिस्टर हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए कि ये इक्विपमेंट्स अंदर पहुँचे कैसे। सबसे बड़ी बुनियादी बात से हम लोग भटक जाते हैं क्या पुलिस की चौकीदारी नहीं हो रही वहाँ पे जेल के चारों तरफ क्या पहरा नहीं है। पहरा है मुख्यमंत्री जी का जेल मिनिस्टर का होम मिनिस्टर का वहाँ के तो उन लोगों को अरेस्ट होना चाहिए ना तभी उनके खिलाफ चीफ मिनिस्टर साहब के खिलाफ FIR दर्ज करके इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए शुरुआत वहाँ से होगी क्योंकि अंदर बैठा व्यक्ति तो कुछ ला नहीं सकता ना इतनी सारी कितनी आई हैं चीफ मिनिस्टर साहब को जिम्मेदारी होनी चाहिए ना। चौकीदार की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है अगर बैंक लुटता है तो चौकीदार के खिलाफ सबसे पहला मुकदमा होता है तो चीफ मिनिस्टर साहब के खिलाफ मुकदमा करें फिर इन्वेस्टिगेशन करें पता लग जाए। थैंक यू डॉक्टर रितु जी साढ़े नाल डॉक्टर साहब इस किवें वेखते हो सारी घटना मेन अंदोलन 2020 वाला तुसीं लागू होकर वेख्या तो 2021 वाला जित जदों उदों वेख्या तो अज फिर दोबारा किसानी घोल दूसरा स्टार्ट बिल्कुल उदा ही देखते दे जिदा पहले देखिया सीगा कि सिंगा ने तो वैसे ही फतेह फतेह आ और क्योंकि असी तो मैं बार बार कहनी है दूजा ले भी लड़ना हूँ आ इतों सिंह कूच करेंगे कल असी उतों वेलकम करेंगे अज असी वेलकम इनविटेशन दे नहीं आए हैं इतने बिल्कुल वी हैव कम एयर स्पैसीफिकली कि किसानों दसन लिए हर पीड़ित हर शोषित हर जी बीबी पीड़ित है महिलावान जिन्हें भी लोग ने बेरोजगार सब तो वाल देख रहे हैं क्योंकि असी वो कृतकन लोग नहीं है जी थाली खाधा है उस थाली छेद करा नहीं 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 वी वॉन्ट टू वेलकम आर अन्नदाता तो यसान ने 2020 सूँ अंदोलन करना सिखाया कि किमें अंदोलन किया जाता है और किमें जितया जाता है और सरकारों किमें गोडिया से लिया जाता है ये किसान ने सूँ दसिया हाँ चल रहे तो अज वो टाइम आ गया जी कि जो असी किसान इत्थे असी आगुआ नाल मिले उन्होंने डिस्कशन होया कि जिन्हें भी लोग दबे कुचले पीड़ित शोषित है सारे एक हो जाओ इस करके तुसी इन्हां तो छुटकारा पा सकते हो अदरवाइज ऑप्शन नहीं है। दिल्ली वेट कर रही है तुहानू लगदा लोकां दे ने दिल्ली वेट करके दिल्ली दे लोक दिल्ली दे लोग भी वो जिहड़े दूजे ने चित्रखान नू वेट करदे ने कि देखो जी किसान आ गए है कर लिया तुसी जो करना है तो दिल्ली दे लोग होल हार्टेड वेट कर रहे ने वो इतिहासिक मौका देखन नू क्योंकि दिल्ली दे लोग चाह रहे ने कि ईमानदार लोग जिहड़े साडे अन्नदाता ने जिहड़े सानू दिन रात खवांदे ने वो आण साडे कोल इत्थे मोर्चा लाण हक सच हक की गल करन गद्दार चोर वेट नहीं करनगे क्योंकि उन्होंने डर है कुर्सी का उन्हें तो कुर्सी हिल जूगी ना जे आ जाणगे किसान रितु जी कहदा डर आ क्योंकि इन्हां दे कोल ते कुछ नहीं है तो प्रशादा पानी लैके चले हुए आ तो प्रशादा पानी पकाना भी नहीं पिया हुण ते वैसे लोग ही लैके इत्थे हर एक चीज़ आ गया है ना डर कहदा जिहड़ा बैरीकेडिंग कि नहीं हो गया वाघा बार्डर की गल हुंदी सी सुनते सी ना आपां हुण कि गल हुंदी आ यही मैं कह रही हूँ चौकीदार जिहड़ा है ना इस देश का वही चोर आ शंभू ते खनौरे की गल हुंदी हुण केवल सुनो वो चौकीदार पहले तो इस देश का चोर आ है ना हुण वाघा बॉर्डर की गल हुंदी हुण किसानां ने दूजा बॉर्डर दिखाता सानू है ना शंभू की गल हो गई ये डर रहे ने जी नॉर्मल ना तुसी सानू प्रोटेस्ट करन दो ना जे तुहाडे दिल च चोर नहीं हैगा EVM ढा दो प्रोटेस्ट करन दो किसानां दी मंग एक दिन बैठनगे दो दिन महीना बैठनगे मंग जे मन्नी है मन्नो नहीं मन्नी नहीं मन्नो जान दो लेकिन नहीं इलेक्शन मूहरे आ समझ आ चुकिया कि हुण बच नहीं सकते जे किसान आ गए क्योंकि किसान अपनी गल नहीं ना कर रहे किसान हुण किसान मजदूर हर शोषित वर्ग की गल करनगे और उन्हां दा वेलकम एक्चुअली दे हैव ऑलरेडी टेस्टेड द वाटर उन्हां नू पता कि उत्थे की चल रहा है
जिहड़े लोग आ ना वह तो नाल आ, तो जिहड़े कुछ परसेंट लोग आ बेईमान वह नाल नहीं है, वह तो दुष्प्रचार कर रहे हैं, जिवें मीडिया हो गया या जिवें RSS का कैडर हो गया वह नाल नहीं है, बट 92% भारत की जनता किसानों के नाल खड़ी है, दे वॉन्ट टू वेलकम, तो इस करके असं स्नेहा लैन आए हैं, आओ जी जी आया छेती करो। तो अंदोलन का की बनया कहते रोका लाती से मीडिया ने साडा भी वीर गुरप्रीत सिंह घेर छड़िया से पुलिस ने शाम को डिटेन कर लिया। ये उन्होंने स्ट्रैटेजी देखो डर अगेन डर, क्योंकि सच की आवाज़ है अंदोलन चढ़ती कला च है, इन्हों तो सामभे एक कुड़ी नहीं सामभी जा रही, सोचो कहते ना गुरु साहब ने कहा साढ़ा एक एक सवा लख के बराबर है, उही है ना, तो फिर उन्होंने पता आ कल्ली नहीं है, ये तो पिछे हाथ आ गुरु साहब का, तो फिर देख लो मैट्रो चो निकलते ही लोगों को डिस्पर्स कर लिया, अरैसट कर लिया, डिटेन कर लिया, यही कर सकते हैं डरपोक, जे हिम्मत है तो बहन दो ना कुड़ी ने प्रोटेस्ट कर दो, देख दो किवें भारत इकट्ठा होंगे, देख दो किवें पंजाब बाकी राज्य आके उत्ते इकट्ठे होंगे, फिर देखते हैं डर आ कि इन्हों कुछ दे तो सकते नहीं, असं बेईमानी करके बैठे हाँ, बट मेरा अंदोलन फिर भी चढ़ती कला चाहे 26 तरीक आने वाली वड्डी कॉल है, उसका भी समर्थन मंगन मैं किसानों तो आई है कि आओ जी, वो लड़ाई भी थोड़े बच्चे आती है, क्योंकि यूनिवर्सिटी रेवोल्यूशन लैके आती है, ऑलवेज रिमैंबर जब यूथ इनलाइटेड हो जाता है, यूथ को समझ आ जाता है कि विचारधारा खतरनाक है, कि मेरे लिए सही आ, फिर यूथ नहीं भड़ता पिछे, फिर यूथ पागल हो जाता है, यूथ वो हिलिया पिया है, यूथ कह रहा है आओ लड़ो साडे लिए, असीं नाल खड़े हाँ, बेरोजगारी नहीं होगी, भुखमरी होगी, नौकरियां खोल लई, थाली चो निवाले खोले, रोटियां खोल लई, इस करके सब पीड़ित सब त्रस्त होए पे ने, बहुत बाहर तुरै जाता, कुछ इतने आ जिन्होंने डिब्रूगढ़ जेल च भेजता, कुछ साढ़े नौजवान जो नशा भी कर रहे हैं, चलो वापस आ जाएंगे अपने ही आओ, गलतियां हो ही जाते कितने ना कि, यह सारा कि वेखते हैं, एक MSP की गल हो रही है, NSA से लाए हुए नौजवान अंदर आते उन्होंने बैरकों के कैमरे लगाते जाते हैं, उतों बाद कहें कि उन्होंने को फोन लभ गए, कल आडियो आई अमृतपाल की सुनी होगी, होर नौजवानों की आई है, वो कहते साढ़े को नहीं आप ही इन्हें कैमरे लगा के आप ही वायरल किया, मैं सुन ली रिकॉर्डिंग, उही गल है, हक की गल करोगे सच की गल करोगे, नक्सली आतंकवादी यही करना इन्होंने, ये खुद स्ट्रैटेजाइज करते हैं, आ चोर इन्हों पता कि टैक्टिक्स किस टाइम खेडने ने, गल आ गई पंजाब दे यूथ दी, उन्होंने NSA लाने दी या पंजाब दे यूथ नू नशा दे नशे कराने दी, ते वो एक ही गल समझ के चलो, हाँ वो कवर कर लो तुसी, मैं ज़्यादा टाइम लूँगी, ये दस दौ कि चीज़ आ रही है, पता लग गया थोनू, हाँ हाँ पता चल गया जी, पता बहुत क्रेन आ गई जी, क्रेन अपनी पूरी तैयारी होगी, क्रेन आ गई, देखते हैं कि बैरीकेड रेंदे ने हूँ, इतने की भी पूरी तैयारी है ना, इतने की पूरी देखते हैं कि चढ़ती कला से क्रेन पर निशान साहब है, चीज़ वेख बिल्कुल बिल्कुल चढ़ती कला से, बिल्कुल चढ़ती कला से रहना चाहिए, क्यों वो पिछे तो असं हाँ, वो नहीं तो असं नहीं, हाँ जी हाँ जी, बस चल और जी ठीक हो, तुम चढ़ती कला बहुत बहुत अच्छे हो अभी तो, बहुत बेटर हो पहले से, ਮੈਨੂੰ ਪਛਾਣ ਆ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮਿਲੇ ਸੀ, ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਐਸੇ ਦੇ ਟੈਕਸ ਉੱਤੇ RSS ਨੇ ਤੇ ਹੋਰ ਚਾ ਪੂਰੀ ਉਬਲ ਜਿਵੇਂ ਤੇ ਖੋਲ ਖੋਲ ਜਬ 6 ਤਾਰੀਖ ਕੇ ਐਲਾਨ ਦੇ ਰਹੇ ਹਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਆਏ ਤੇ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਡਰ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲੀਡਰ ਕੇ ਤੌਰ ਪੇ ਇੱਕ ਮੁਕਰ ਚਿਹਰਾ ਹਾਂ ਤੋ ਡਾਕਟਰ ਰਿਤੂ ਔਰ ਹਮ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਲੜਾਈ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸਭ ਹੋ ਐਸਿਡ ਅਟੈਕ ਹੋਆ वो तमाम चीज़ें कोशिश की मरवाने की लेकिन कुछ कर नहीं पाए हम फिर भी लड़े 6 तारीख को बड़ा आंदोलन हुआ और आज हम फिर से यहाँ बॉर्डर पर आए किसानों का स्वागत करने कल दिल्ली में उनका स्वागत करेंगे पूरी जोरों शोरों से पूरा दिल्ली यूनिवर्सिटी JNU जामिया के सारे स्टूडेंट तैयार हैं जगह जगह बैरी जगह जगह अपने तमाम फ्लैग्स के साथ तमाम किसानों का स्वागत करेंगे 2020 में 2019 में भी यही किया था और अभी भी यही करेंगे आशुतोष वीर साढ़े नाल सी डॉक्टर रितु नाल सी बाबा राजा राज सिंह नाल सी प्राचा वकील उन्होंने कहा कि दिल्ली आ जाओ तो वेलकम कर रहे हैं दिल्ली कहें कि हाकम नू डर होगा दिल्ली नू डर कोई नहीं कहें दिल्ली तो पलकों पर बिठाऊगी होर तस्वीर तो खाने जुड़े रहो अकाल चैनल के नाल।